Hi friends, welcome to Unacademy, India's largest online learning lab. We are going to provide you support for IIT, JEE, NEET, UGC, then SSC exams, MPSC, UPSC class 9, 10th, 11th and 12th also. You can ace your final exams with Unacademy Plus subscription. So Unacademy Plus subscription is at flat 10% off discount. So dear learners, welcome to the class. I am Trupti Deshmukh. I have done my Master's of Computer Engineering. So I am going to teach you subjects like C, C++, C Sharp, ASP.NET, Programming in Python, as well as I am going to teach you the subjects like Information Technology for class 9, 10th, 11th, 12th and also Computer Science for class 9, 10th, 11th, 12th. So please, video ko like kare, channel ko subscribe kare and bell icon dabana na bhule. So students, let's get started with the today's lecture. Hello friends, welcome to today's session. We are going to see class 10th Information Technology code 402 under NSDF. So in today's lecture, we are going to see table of contents in Microsoft Office Word. So obviously, till now, we have seen how to use styles in Word document and how to use the templates, then how to have some particular formatting in Microsoft Office Word. So it is some small but very important topic for you if you are going to prepare some reports or some contents. So let us see the contents of today's lecture. That is introduction to the what is table of contents, then creating the table of contents, hierarchy of headings, and lastly preparing the table of contents. So let's get started with the today's lecture. So firstly, why to use table of contents and how to use the table of contents. देखिए आप लोग generally क्या करते हैं, Microsoft Word का basic जो purpose है वो क्या है? That is to write some reports, then to write some applications like we are going to have some books there, then we are going to have some reports, some analysis there. So generally क्या होता है, reports की size जो होती है वो बहुत ही बड़ी होती है. जैसे कि एक book लिखते हैं, suppose consider कीजिए, वैसे हम लोग क्या करने वाले हैं, report जो है वो लिखने वाले. So, वहां पर क्या होता है, बहुत सारे कंटेंट्स होते हैं और बहुत सारे कंटेंट्स हम ड्रैग करके नहीं देख सकते कि कौन सा कंटेंट कौन से पेज नंबर पर है. सपोज कंसीडर कर लीजिए कि मैं अभी क्या कर रही हूँ, सपोज 50 पेजेस का मैंने एक रिपोर्ट बना लिया पूरी हो रही है के लिए. जैसे कि अभी मैंने एक बुक बना ली इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की 50 पेजेस की. तो फिर बुक में जनरली क्या होता है, टेबल ऑफ कंटेंट्स होते हैं. दैट इज व्हाट आर द कंटेंट्स, कौन से पेज नंबर पर कौन सा कंटेंट है, या फिर कौन सा चैप्टर कौन से पेज नंबर पर है, या फिर कौन से सब हेडिंग्स हैं मेन टाइटल के अंदर. सो ये सब जानकारी जो हमें कहाँ से मिलती है, बाय यूजिंग द टेबल ऑफ कंटेंट्स एंड इट इज एब्रिविएटेड एज टीओसी, दैट इज टॉक. वैसे ही हम लोग क्या करते हैं, इंडेक्स जो है वो यूज करते हैं. जैसे कि हम लोगों के एक पर्टिकुलर कोई वर्ड है जिसका मीनिंग जो है हमको समझ में नहीं आ रहा है, सो एट दैट केस हम लोग क्या करते हैं, इंडेक्स जो है वो यूज करते हैं. वैसे ही आपके अगर डॉक्यूमेंट में कुछ सपोज पर्टिकुलर टेबल्स हैं, हम लोगों ने एक टेबल एंटर करके लिया है, तो वो टेबल की भी हम लोग इंडेक्स अलग से बना सकते हैं. देन वी आर गोइंग टू हैव सम फिगर्स, जैसे कि हम लोगों ने कुछ डायग्राम्स जो है हमारे वर्ड डॉक्यूमेंट में इंपोर्ट करके ले ली है या फिर खुद बना ली है. हम लोगों ने वो सेशन देखा है हाउ टू इंसर्ट द इमेजेस इन द माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड. लाइकवाइज हम लोग क्या कर सकते हैं, उसके भी टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो बना सकते हैं. सो It is necessary to use table of contents if you are going to have some reports, some analysis, or if you are going to draw some conclusions. Generally, हम लोग देखते हैं आप लोगों ने books पढ़ी होंगी बहुत सारी, तो books के starting में जो है वो क्या आते हैं, total list होती है, that is total table of contents. What are the contents of that particular book का आते हैं, okay? So likewise, we are going to have this table of contents and where to use it, we are going to see in the today's lecture. देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज अ टेबल ऑफ कंटेंट. आई कैन से दैट द टेबल ऑफ कंटेंट्स इज अ लिस्ट और अ टेबल. इट इज लिस्टिंग ऑल द चैप्टर्स और सेक्शन टाइटल्स और हेडिंग्स. इट इज गोइंग टू लिस्ट ऑल द चैप्टर्स, सेक्शन टाइटल्स और हेडिंग्स अलोंग विद देयर कमेंसिंग पेज नंबर्स. सो यहाँ पर क्या होते हैं, जनरली चैप्टर्स होते हैं, उसके टाइटल्स होते हैं, देन उसके सेक्शंस होते हैं, उसके टाइटल्स होते हैं, और उसके बाद हेडिंग्स होते हैं, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली पेज नंबर्स होते हैं. सिर्फ आप लोग कंटेंट्स तक आपको कोई समझ में नहीं आएगा, उसके लिए क्या लगेंगे हमको एक पर्टिकुलर पेज नंबर्स भी लगेंगे. इट इज विच चैप्टर इज ऑन विच पेज नंबर,
which section is on which page number and which heading or subheading is on which page number. So whenever the table of contents are you are going to use, the two most important points are, firstly, you must have the sections, chapters, headings, and compulsorily the page numbers for that chapters, sections, or headings. So आप लोग ने देखा होगा, it is usually given in the beginning of a particular book here. So I can say that it is a list of the all the comments which is going to show all the contents which are available in your book, in your report, and in your analysis cases here. So now next point, what we are going to see, that is how to use the particular table of content, that is creating a table of content. देखिए, table of contents जो होते हैं, that is totally based on the styles you are going to apply to the topic headings in your documents and the hierarchy of the headings there. जनरली आप लोग कौन सी टॉपिक हेडिंग्स में कौन सी स्टाइल्स यूज कर रहे हैं आपकी डॉक्यूमेंटेशन जो है, और उसके बाद दी हायरार्की ऑफ हेडिंग्स जो है हम लोग यहाँ पर यूज करते हैं. ओके, बाय मीनिंग ऑफ दी हायरार्की ऑफ हेडिंग, इट इज व्हाट इट मींस, इट इज गोइंग टू क्लियरली डिफाइन दी लेवल्स ऑफ दी हेडिंग्स, वेयर हायर लेवल्स आर दी टाइटल्स एंड दी लोअर लेवल्स आर दी सब टाइटल्स, एंड बिलो दी सब टाइटल्स देयर आर सम टाइटल्स अवेलेबल, उसको हम लोग कहेंगे सब सब टाइटल्स. सो इसको क्या बोलते हैं, हायरार्की बोलते हैं. हेडिंग इज देयर, उसके अंडर क्या होता है एक पर्टिकुलर टाइटल, टाइटल के अंदर सब टाइटल, और सब टाइटल के अंदर सब सब टाइटल. सो दिस इज नथिंग बट व्हाट, सब हेडिंग्स भी हम लोग उसको बोल सकते हैं या फिर सब टाइटल्स भी बोल सकते हैं. यू कैन यूज एनी वर्ड एज पर यूर कन्वीनियंस देयर. सो नाउ वी आर गोइंग टू सी दैट इज हाउ टू क्रिएट द टेबल ऑफ कंटेंट्स. ओके, आई विल जस्ट मिनिमाइज द थिंग, एंड अभी हम लोग क्या करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड जो है वो ओपन करते हैं. Okay, I will open the blank document here. Suppose I will write, ठीक है, अभी formatting नहीं देखेंगे, बाद में देखते हैं, a project report on eco, suppose I'm going to write friendly vehicle. ऐसे हम लोगों ने कुछ तो लिख लिया, ठीक है, अब इसकी formatting हम लोग ठीक से कर लेते हैं. इसका font थोड़ा सा मैंने बढ़ा लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरा पूरा हम लोगों ने ले लिया सेंटर में. आई होप यू अंडरस्टूड ऑल द फॉर्मेटिंग्स हियर. आई डोंट लाइक दिस. अब यहाँ पर क्या होगा, बाय द नेम ऑफ द स्टूडेंट हियर. बाय अभी स्टूडेंट नेम कुछ तो होगा, एबीसी. ओके, सो अभी ऐसा हो गया, हम लोगों ने क्या कर दिया, अभी कुछ उसमें जो है कंटेंट्स हम लोग डाल रहे हैं. ओके, अभी मेरा पहला चैप्टर कौन सा रहेगा, जनरली चैप्टर वन जो होता है वो क्या होता है, इंट्रोडक्शन का होता है ऑब्वियसली. सो आई विल एंटर इट टाइम्स न्यू रोमन. इंट्रोडक्शन, ओके, देन चैप्टर रिव्यू आई विल लिटरेचर. उसके बाद हमारे पास आता है लिटरेचर रिव्यू के बाद हमारे पास आता है सपोज प्रॉब्लम स्टेटमेंट. ठीक है, थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, दिस हाउ टू राइट रिपोर्ट, नो प्रॉब्लम, जस्ट यू ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ टू क्रिएट द टेबल ऑफ कंटेंट्स देयर. प्रॉब्लम स्टेटमेंट के बाद हम लोग देखेंगे मेथडोलॉजी विच आई एम गोइंग टू यूज लास्टली, दैट चैप्टर हम लोग नहीं लेंगे. देन कंक्लूजन इज देयर एंड लास्टली रेफरेंसेस. सो अभी हम लोग इंट्रोडक्शन में लिखते हैं, नाउ द होल फॉर्मेटिंग आई एम गोइंग टू अप्लाई इट. अभी मैं यहाँ पर कुछ डेटा लिख देती हूँ रैंडमली, इट
is important for today's world to save the nature and environment. That's why with growing population, eco-friendly vehicles are needed to be used. उसके बाद मैंने क्या कर दिया, ओके, लिटरेचर में हम लोग क्या करते हैं जनरली स्टूडेंट्स, हम लोगों ने वो डेटा कहां से लिया है वो बता देते हैं। द मोस्ट ऑफ द टॉपिक वी हैव सर्च्ड ऑन इंटरनेट, ठीक है। इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है, एक पर्टिकुलर ऑथर को फॉलो करना पड़ता है, उसके बाद उसके सम आर्टिकल्स फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है। अभी हम लोग को ऐसे कुछ नहीं कर रहे हैं, तो आई हैव जस्ट रिटन वन स्टेटमेंट हियर। अभी यहाँ पर क्या करते हैं, सपोज ऑथर नंबर वन है, 2.1 ऑथर एबीसी डेटा, 2.2 ऑटोमेटिकली आ गया, ऑथर एक्स वाई जेड डेटा, ओके। So, ये जो हो गया आपका टाइटल हेडिंग हो गया इस, और इसके अंदर हो गया ये सब हेडिंग। अभी नेक्स्ट वन इज प्रॉब्लम स्टेटमेंट, यहां पर मैं अभी लिखूंगी थोड़ा बहुत। नेसेसिटी ऑफ सेविंग द फ्यूल एज वेल एज टू डिक्रीज द एयर पोल्यूशन एंड नॉइज पोल्यूशन पोल्यूशन कॉज्ड बाय द व्हीकल्स, ओके। सो ऐसे ही हम लोग क्या करते हैं, कुछ डेटा जो है लो लिख के लेते हैं, ठीक है। ये होगा प्रॉब्लम स्टेटमेंट। देन माय नेक्स्ट स्टेप इज आई एम गोइंग टू हैव द मेथोडोलॉजी। अभी कौन से मेथड से हम लोग क्या करते हैं, ओके, ई व्हीकल्स जो है हमको यूज करने हैं, पर उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले हाउ टू फाइंड द कॉजेस, ऐसा एक मैं सब टाइटल कुछ तो लिख देती हूँ, पॉइंट विल बी 4.1। इसका आंसर मैं दे दूंगी बाय हैविंग द सर्वे related to vehicle problems, ठीक है। इसको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग ठीक से कर दिया। वी हैव टू फाइंड द कॉजेस के लिए मैंने थोड़ा सा फॉन्ट जो है वो डिफरेंट ले लिया। देन 4.2 हम लोग पॉइंट लेंगे, नेक्स्ट पॉइंट जो है 4.2 तो इसके लिए मैंने क्या कर दिया, रिमेडियल मेजर्स। रिमेडियल मेजर्स मतलब क्या, हम लोगों को फाइंड आउट करना है कि टू डिक्रीज द एयर पोल्यूशन एंड नॉइज पोल्यूशन हम लोगों ने क्या यूज किया, ठीक है। सो जनरली अभी हम लोग लिखते हैं यूज पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, के स्पेलिंग मिस्टेक हो गया है, नो प्रॉब्लम। अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सब सब टॉपिक करते हैं। देखिए सब सब टॉपिक कैसे करना है, 4.2.1 यूज पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, देन नेक्स्ट व्हाट आई एम गोइंग टू राइट 4.2.2 यूज ई व्हीकल्स, इट इज इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स
ठीक है। देन 4.2.3 हम लोग इस यहाँ पर लिखेंगे रेगुलरली चेक एंड गो फॉर पीयूसी, दैट इज पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट। भी अब हम लोगों ने रेमेडियल्स में जो लिखे हैं उसमें हम लोग और भी डिस्क्रिप्शन जो है वो लिख सकते हैं। एंड लास्टली हम लोग लेंगे कंक्लूजन एंड रेफरेंसेस। ओके, कंक्लूजन में हम लोग लिखेंगे कुछ बाय यूजिंग द पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन एंड बाय हैविंग। ओके, मैंने ये सिर्फ दो कॉजेस बता दिया, दो मेथोडोलॉजीज यूजिंग विच हम लोग क्या कर सकते हैं, ई व्हीकल्स जो यूज कर सकते हैं। व्हीकल्स इको, ठीक है। जस्ट डोंट ट्राई टू कंसंट्रेट ऑन कंटेंट कंटेंट्स बिकॉज़ आई एम राइटिंग डियर, आई कैन थिंक अबाउट इट। ओके, मैंने यहां पर ये लिख लिया है। एंड लास्टली द रेफरेंसेस व्हिच आई हैव यूज्ड। ओके, आई एम इंसर्टिंग इट इनटू द न्यू प्रैक्टिस। तो मेरा फर्स्ट रेफरेंस क्या रहेगा, सपोज www. ठीक है, गूगल जो है वो रेफरेंस नहीं, वो जनरली सर्च इंजिन होता है। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, कोई वेबसाइट यहाँ पर एंटर नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, अ पर्टिकुलर एक्स वाई जेड बुक बाय ऑथर व्हीकल पोल्यूशन by author TQR, ऐसे हम लोगों ने कुछ तो कंटेंट लिख दिए हैं। ठीक है, अभी वैसे हम लोगों ने दूसरा बुक एक लिख दिया XYZ कुछ तो बुक टू एनवायरमेंट by author Davis। ठीक है, अभी हम लोग क्या कर देते हैं, वो डॉक्यूमेंट को सेव कर देते हैं, फाइल नेम ई व्हीकल से कुछ तो हम लोग इसको नेम दे देंगे। अभी हम लोगों ने इसको सेव करके ले लिया। अभी हम लोग टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो बाय यूजिंग टू फॉर्मेट्स यूज कर सकते हैं, दैट इज बाय राइटिंग मैन्युअली एंड बाय having the particular template। अभी जैसे कि हम लोगों ने रिपोर्ट का टेम्पलेट देखा था, वैसे ही हम लोग क्या कर सकते हैं, टेबल ऑफ कंटेंट्स का जो है टेम्पलेट वो भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर। सो अब मैं क्या करूंगी, मेरा कर्सर यहाँ पर लूंगी। अभी देखिए यहाँ पर बहुत से टैब्स है, तो यहाँ आपके कौन से भी टैब हमको यूज करना है जहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट्स मौजूद है, क्योंकि इंसर्ट में नहीं है, देन डिजाइन लेआउट में भी नहीं है, देन वहाँ कहाँ पर है वो रेफरेंसेस है। देखिए यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट्स, यहाँ पर देखिए इट इज गोइंग टू प्रोवाइड एन ओवरव्यू ऑफ योर डॉक्यूमेंट बाय एडिंग अ टेबल ऑफ कंटेंट्स, टेक्स्ट यूजिंग हेडिंग स्टाइल विल बी इंक्लूडेड ऑटोमेटिकली, टू इंक्लूड मोर एंट्रीज सेलेक्ट द टेक्स्ट एंड क्लिक ऐड टेक्स्ट, द टेबल विल बी रिफ्रेश्ड व्हेन यू क्लिक द अपडेट टेबल। ओके, सो अभी देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक टेबल है एंड मैनुअल टेबल है। पहले हम लोग देखते हैं ये जो रेडीमेड टेम्पलेट है वो ले सकते हैं हम लोग, अगर आपको इंटरनेट से चाहिए तो हम लोग क्या कर सकते हैं, और भी टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो यूज कर सकते हैं। ओके, क्रिएटिंग अ टेबल ऑफ लिस्ट, स्टार्ट बाय अप्लाइंग अ हेडिंग स्टाइल फ्रॉम द स्टाइल गाइड टू द सिलेक्टेड सेल। ओके ओके, अब यहाँ पर देखिए अपडेट टेबल हम लोग करेंगे, और यहाँ पर हमको क्या करना है, टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो मैन्युअली इंसर्ट करके लेनी है। नाउ इफ यू सी हियर, यहाँ पर क्या होता है, नो टेबल ऑफ कंटेंट्स एंट्रीज फॉर्म। तो ऐसा जनरली क्यों होता है, देखिए हम लोगों ने क्या किया था, फॉर्मेटिंग जो है वो डायरेक्टली करके ली थी, दैट इज बाय आवर चॉइस। बट व्हेनेवर यू आर गोइंग टू हैव द इनबिल्ट दैट इज रेडीमेड टेबल ऑफ कंटेंट्स, हम लोगों को क्या करना है, ठीक है फिलहाल के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको रिमूव कर देते हैं। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए इफ यू रिमेम्बर हम लोगों ने हेडिंग स्टाइल्स फॉर्मेटिंग देखे थे, सब टाइटल्स हेडिंग वन एंड हेडिंग।
सो उसको हमको अप्लाई करना पड़ेगा। अगर हमको ऐसा नहीं करना है तो आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पर मैनुअल भी एक ऑप्शन है, वो यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर दिया, टाइटल ऑफ द चैप्टर इंट्रोडक्शन, राइट, आई थिंक सेकंड वाज द लिटरेचर। ओके, देयर आर नो टेबल ऑफ कंटेंट्स फाउंड, बिकॉज़ यहाँ पर ऐसे एरर क्यों आ रहा है, क्योंकि हम लोगों ने उसको पर्टिकुलर हेडिंग जो है वो अप्लाई नहीं की हुई। देखिए सो यहाँ पर इसके लिए ये वो एरर आ चुका है। सो अभी हम लोग क्या करेंगे, देखिए सो आई विल रिमूव दिस टेबल ऑफ कंटेंट्स हियर फॉर नाउ। अभी इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हेडिंग कौन सी है, हेडिंग वन जो है हम अप्लाई करेंगे। इसके बाद इसको कौन सी हेडिंग मिलेगी, हेडिंग वन ही है, और ये ऑथर्स जो है 1.1 एंड 1.2 इसको हम लोग देंगे हेडिंग टू, बिकॉज ये क्या है, सब टाइटल से। देन प्रॉब्लम स्टेटमेंट, इसको भी क्या करेंगे हम लोग हेडिंग वन, मेथोडोलॉजी को हम लोग देंगे हेडिंग वन, उसके बाद यस अभी इसको क्या करेंगे हम लोग हेडिंग टू दे देंगे, इसको भी हम लोग हेडिंग टू दे देते हैं। अभी ये जो है इसको क्या होगा, हेडिंग थ्री आ जाएगा। उसके बाद हम लोग कंक्लूजन को फिर से क्या कर देंगे, हेडिंग वन जो है वो अप्लाई करके दे देंगे। उसके बाद रेफरेंसेस को हम लोग क्या करेंगे, हेडिंग वन जो है वो अप्लाई करके दे देंगे। ओके, चलिए हम लोग अब एक बार फिर से क्या करते हैं, रेफरेंसेस में से टेबल ऑफ कंटेंट जो है वो ले लेते हैं। एज यू कैन सी हियर, यहाँ पर क्या हो रहा है, कंटेंट जो है आ रहे हैं बाय हैविंग द ऑल डिटेल्स एंटर्ड हियर। Okay, you can see the page numbers are also automatically added here, even though we have not inserted any page number here. Okay, formatting थोड़ी सी गड़बड़ होगी, no problem. अब मैं क्या कर देती हूँ यहाँ पर, just a second, what we have done. यहाँ से हम लोग क्या कर देते हैं, उसका डेटा जो है वो डिलीट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर अपडेशन नहीं हुआ है, क्योंकि हमको क्या करना पड़ेगा, खुद से वो अपडेट करके लेना पड़ेगा। ओके, अपडेट टेबल, ओके अपडेट एंटायर टेबल। देखिए उसने क्या कर दिया, जो हम लोगों ने 4.2 4.1 जो है उसको रिमूव कर दिया। इफ यू ऑब्जर्व हियर, देखिए यहाँ पर हम लोगों ने हेडिंग वन दिया था, हेडिंग वन के अंदर क्या हो गया, ये ऑथर एबीसी डेटा, ऑथर एक्स वाई जेड देता, देन प्रॉब्लम स्टेटमेंट के लिए नेक्स्ट चैप्टर हो गया, मेथोडोलॉजी हाउ टू फाइंड द कॉज, यहाँ पर हमको क्या हो गया, हेडिंग के अंदर सब हेडिंग्स आ गए, देन लास्टली कंक्लूजन एंड रेफरेंस। काम कर देते हैं यहाँ पर हम लोग पेज नंबर बी जो है वो इंसर्ट करके लेते हैं, सो दैट यू हैव बेटर आइडिया अबाउट इट। इंसर्ट, देन व्हाट आई एम गोइंग टू डू, पेज नंबर, ठीक है, बॉटम ऑफ द पेज, ओके कहाँ पर लेना है, ठीक है ये फॉर्मेट हम लोग ले लेते हैं, सो दैट यू हैव द बेटर आइडिया अबाउट इट। ऐसे ही हम लोगों ने टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो ऐड करके ले लिए हैं। अभी आई विल यूज मैनुअल टेबल, मैनुअल टेबल में हमको क्या करना है, डेटा जो है खुद से एंटर करके लेना है। देन आई विल यूज सेकंड ऑटोमेटिक टेबल, वो क्या कर देता है, ऑटोमेटिकली आपका टेबल जो है वो अपडेट करके दे देता है। नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल रिमूव टेबल ऑफ कंटेंट्स हियर, अगेन व्हाट आई विल डू, टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है हम लोग क्या करते हैं, ठीक है ये ले लेते हैं फिलहाल के लिए। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोगों ने क्या किया है, डायरेक्टली बाय इंसर्टिंग द सिंपल टेबल ऑफ कंटेंट्स, हम लोगों ने टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो ऐड करके लिए। सो इन दिस वे वी कैन हैव द टेबल ऑफ कंटेंट्स फॉर यूजिंग। ओके, अभी कस्टम टेबल ऑफ कंटेंट्स में हम लोग क्या करते हैं, इसकी कुछ सम हम लोग लेवल्स पर चेंजेस भी कर सकते हैं। अभी जैसे कि हम लोग ऑप्शंस में जाते हैं, हेडिंग 1, 2, 3 टेबल ऑफ कंटेंट्स की लेवल जो है क्या आ रहेगी, 1, 2, 3, और उसके बाद लेवल्स भी रहेंगी। और उसके लिए हम लोगों को देखिए हेडिंग कहाँ तक है, अप टू हेडिंग 9 हम लोग ले सकते हैं। ओके ओके ओके, ठीक है, हम लोगों ने कुछ चेंजेस नहीं होंगे किए हैं, तो उसके लिए क्या होगा, यहाँ पर डेटा जो है वो चेंज नहीं होगा। अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर देखिए, अभी हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पर फॉर नाउ हम लोग क्या कर देते हैं, इसको नॉर्मल कर देते हैं। एंड देन व्हाट आई विल डू, I will update the table of contents.
आपको देखिए नॉर्मल कर देने के बाद क्या हो गया, इंट्रोडक्शन जो है वो चला गया है. सो हम लोग इसको फिर से क्या कर देते हैं, टाइटल कर देते हैं. देखते हैं यहाँ पर अभी क्या होता है अगर हम लोग उसको टाइटल कर देते हैं तो. अपडेट एंटायर टेबल, देखिए यहाँ पर अभी चेंज कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि वो कहाँ पर है, अभी हेडिंग में है. स्टार्टिंग फ्रॉम दी हेडिंग, अब इसको हम लोगों ने फिर से हेडिंग वन कर दिया. एंड देन व्हाट आई विल डू, आई विल अपडेट माय टेबल. ठीक है, अभी थोड़ा सा क्या कर देते हैं, इसका फॉर्मेटिंग जो है ठीक से कर लेते हैं. Entire table, problem statement, methodology, conclusion, and lastly references. अभी हम लोग क्या कर देंगे इसको, अपडेट दी एंटायर टेबल. ओके, सो पूरा का पूरा हमारा जो टेबल है वो क्या हो गया, यहाँ पर अपडेट हो गया है. सो इन दिस वे वी कैन यूज द टेबल ऑफ कंटेंट्स हियर. अभी उसका डिफरेंट मेथड क्या है, टेबल ऑफ कंटेंट अपडेट हम लोग यहाँ पर भी एड टेक्स्ट कर सकते हैं. ये फॉर एग्जाम्पल अभी मैं क्या कर देती हूँ, एड टेक्स्ट एट लेवल 3. देखिए अभी मैंने यहाँ पर एड कर दिया सपोज एब्रीविएशंस. उसका पेज नंबर जो है हमने 9 डाल दिया. ओके, एब्रीविएशंस अपडेट टेबल कर दिया, अपडेट एंटायर टेबल. ओके, देखिए बाय डिफॉल्ट उसने क्या कर दिया, जो हमने एंटर करके लिया था उसका एज इट इज जो है मैन्युअली हम लोगों ने अपडेट करके ले लिया. अभी देखिए एब्रीविएशंस जो है वो कहां पर गए हैं, यहां पर तो उसको नहीं दिखाया जा रहा है पर फिर भी वो कहां पर आ रहे हैं, वही पेज नंबर 2 पर ही आ रहे हैं. तो फिर हम लोग क्या करते हैं, अपडेट टेबल, अपडेट एंटायर टेबल. अभी हम लोग क्या कर देते हैं इसको, इफ यू सी हियर देयर आर नो एनी अपडेट्स अवेलेबल हियर, बट फिर भी उसने क्या कर लिया, हम लोगों ने मैन्युअली लिखा था उसके लिए क्या हो गया, उसको अपडेट कर दिया, अपडेट एंटायर टेबल, नाउ इट इज वैनिश्ड. सो इससे क्या होता है, आपका जो टास्क जो है हमेशा अपडेट करने का. अभी सपोज हम लोगों ने क्या किया है यहाँ पर, प्रॉब्लम स्टेटमेंट, ठीक है, कंक्लूजन में नहीं, हम लोग क्या करते हैं लिटरेचर रिव्यू में, ये जो है नेक्स्ट पेज पे हमारा ऑथर जो है वो नेक्स्ट पेज पे गया. अभी इसको हमको क्या करना पड़ेगा, बार बार ये चेंजेस करके यहाँ पर इंडेक्स में अपडेट करना पड़ेगा. बाय यूजिंग द अपडेट टेबल यू कैन हैव द अपडेट एंटायर टेबल. देखिए यहाँ पर अपने पेज नंबर जो थे ऑथर्स के वो ऑटोमेटिकली चेंज हो गए. और एक पेज नंबर चेंज होने के बाद उसके क्या होता है, वट एवर द नेक्स्ट पेज नंबर्स विच आर आफ्टर द पर्टिकुलर कंटेंट वो भी क्या होते हैं यहाँ पर चेंज हो जाते हैं. सो टू अवॉइड दीज एरर्स हम लोग क्या कर सकते हैं, टेबल ऑफ कंटेंट्स जो है वो यूज कर सकते हैं. सो नाउ अपडेट एंटायर टेबल हम लोगों ने अपडेट करके ले लिया यहाँ पर. सो इन दिस वी कैन इजीली हैव द पेज नंबर्स हियर, दैट इज यू कैन ऐड देयर. यस ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू हैव द मेनी ऑप्शंस लाइकवाइज इनसाइड द टेबल ऑफ फिगर्स. ओके, अब अपने पेज में जितने भी डायग्राम्स हैं वो क्या होता है यहाँ पर अपडेट हो गया, देयर इज नो टेबल ऑफ फिगर्स एंट्री इज फाउंड. ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है. अभी हम लोग क्या कर देते हैं, कुछ पर्टिकुलर डेटा जो है यहाँ पर इंटर कर देते हैं. दैट इज सपोज आई एम गोइंग टू इंसर्ट some particular shape here. Okay, अभी मैं उसको नाम दे दूंगी. अभी हम लोगों ने यहाँ पर शेप ले लिया, अभी हम उसको क्या करेंगे, एक पर्टिकुलर नाम दे देंगे. अभी यहाँ पर उसको हेडिंग जो है हम लोग यहाँ पर देने वाले हैं. देखिए यहाँ पर बहुत सारे हेडिंग के टाइप्स हैं. यहाँ पर एक टेबल ऑफ कंटेंट्स की भी हेडिंग है, वो हम लोग नहीं लेने वाले हैं. अभी फिलहाल के लिए हम लोग क्या कर देते हैं उसको, सब टाइटल ऐसे कुछ तो दे देते हैं. फिगर 1 कुछ तो उसको नाम दिया हम लोगों ने सर्कल, राइट. सो अभी हम लोग क्या कर देते हैं, इंसर्ट कर लिया हम लोगों ने,
अभी इसको हम लोग क्या कर देते हैं, टेबल ऑफ कंटेंट्स हेडिंग देते हैं, और हम लोग क्या कर देते हैं, अपडेट टेबल जो है वो कर देते हैं। देखिए यहाँ पर से क्या हो गया, पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन जो है वो गायब हो गया, ये फिर से आ चुका है। अभी वैसे ही हम लोग क्या कर देंगे, हाउ टू इंसर्ट दी लिस्ट ऑफ फिगर्स आल्सो वो देखेंगे। एंड ठीक है, फिगर वन टेक्स्ट, ओके, नो टेबल ऑफ फिगर्स एंट्री स्पॉन, कैसे क्यों हो रहा है, क्योंकि हमने पर्टिकुलर फॉर्मेटिंग जो है उसकी नहीं की हुई, तो फिर हम लोग वो करके लेते हैं और उसका टेक्स्ट। अभी देखिए यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने कंटेंट्स के लिए भी हम लोगों ने पर्टिकुलर हेडिंग्स यूज की थी, वैसे ही हेडिंग्स हमको क्या करना है, बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिकली रेफरेंसेस ऐड करने के लिए या फिर पर्टिकुलर इंसर्टिंग द टेबल ऑफ फिगर्स ऐड करने के लिए हमको यूज करने पड़ेंगे। अभी देखिए यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा, वी हैव टू सेलेक्ट दैट पर्टिकुलर फिगर देन इंसर्ट कैप्शन। ठीक है, अभी हम लोगों ने यहाँ पर कैप्शन जो है यहाँ पर बाय डिफॉल्ट वो नहीं लेंगे, आई विल राइट द अनदर कैप्शन हियर, ओके, ऑटो कैप्शन हम लोग लेंगे। यहाँ पर देखते हैं क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल चार्ट वगैरह यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, तो फिर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर इंसर्ट कैप्शन, फिगर यहाँ पर सर्कल ही आता, तो फिर सर्कल वन जो है वो लेबल है यहाँ पर आ सकता है, ओके। ठीक है, हम लोगों ने कैप्शन ऐड कर दिया, अभी ये जो है हमको जरूरत नहीं है फिलहाल इसकी, तो इसकी फॉर्मेटिंग हम लोग बाद में देख लेंगे। अभी हम लोग क्या करेंगे, ऑन द न्यू पेज हम लोग यहाँ पर इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर्स ऐड कर लेंगे, यहाँ पर एक ही फिगर है तो वो ऐड यहाँ पर हो जाएगी, ओके, सो लाइकवाइज वी कैन इंसर्ट द टेबल ऑफ फिगर्स हियर। सो यहाँ पर मैं टाइटल लिख देती हूँ, टेबल ऑफ फिगर्स, एंड सम फॉर्मेटिंग विल बी देयर। या फिर हम लोग डायरेक्ट टाइटल भी यूज कर सकते हैं, ओके, तो मैंने जो लिया था वो ले लेते हैं, ओके। अभी समझो मैंने एक और टेबल ऑफ लिस्ट एक फिगर ऐड कर ली यहाँ पर, ठीक है, आई विल इंसर्ट, पिक्चर तो नहीं है मेरे पास, तो ठीक है फिलहाल के लिए हम लोग एक ऑटो शब्द जो है वो ले लेते हैं, देन व्हाट आई विल डू, I will assign the name to it. Okay, insert caption. Then इसका caption जो है हम लोगों को ये नहीं लेना है, तो हम लोग ये delete label ले लेते हैं। I will take a new label. इसका bang. इसे कुछ तो हम लोगों ने इसका label ले लिया है, ओके। अभी देखिए label यहाँ पर हमको कौन सा लेना है, figure या table या equation, ये दोनों में से लेना है, तो फिर ये जो रहेगी वो क्या होगी, figure होगी, और उसका label क्या होगा, तो ये हम लोगों ने ले लिया है। अभी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर्स, ओके, वो क्या हो गया, ऐड हो गया मैन्युअली। सो इन दिस वे वी कैन हैव द टेबल ऑफ फिगर्स, जैसे कि हम लोगों ने टेबल ऑफ फिगर्स ऐड किया, वैसे हम लोग क्या कर सकते हैं, लिस्ट ऑफ टेबल भी हम लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर ऐड करती हूँ इंसर्ट, लाइक टेबल हम लोगों ने ऐड कर दिया, इंसर्ट टेबल एक कुछ तो कर लिया, सीरियल नंबर, व्हीकल वन, व्हीकल टू, व्हीकल थ्री, व्हीकल फोर, सीरियल नंबर वन, व्हीकल का अभी नाम हम लोग देते हैं SVU, डीजल, पेट्रोल, लेबल यहाँ पर कौन सा होगा, टेबल एंड न्यू लेबल, यहाँ पर क्या होंगे, व्हीकल डिटेल्स, जैसे हम लोगों ने इसको कुछ तो नेम दे दिया है, ओके, एंड इट इज एडेड हियर, तो उसके फॉर्मेटिंग हम लोग बाद में देख सकते हैं, नो इश्यूज है। अब वैसे ही हम लोग क्या कर सकते हैं,
यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर्स किया था, वैसे हम लोग क्या कर सकते हैं, इंसर्ट डायरेक्टली टेबल्स भी हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं. ओके, अभी हम लोगों ने व्हीकल डिटेल्स ऐड कर लिया है और इसको हम लोग नाम क्या दे देंगे, टेबल ऑफ फिगर्स की जगह इसको दे देंगे हम लोग लिस्ट ऑफ टेबल्स. देखिए हम लोगों ने बहुत ही इजीली क्या कर लिया, अभी एक सिर्फ एक ही टेबल है और सिर्फ दो ही फिगर्स है, दैट्स व्हाई यू आर सेइंग दैट इट इज नॉट दैट मच यूजफुल. बट व्हेनेवर यू आर गोइंग टू राइट द रिपोर्ट फ्रॉम 40 टू 60 पेजेस, तब हम लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली ऑटोमेटिकली उसको कैप्शन देते हुए जब हम लोग डेटा एंटर करते हैं तभी एट दैट टाइम यू कैन इंसर्ट द कैप्शंस देयर. एंड बाय यूजिंग दैट कैप्शंस व्हाट यू कैन हैव, वी कैन डायरेक्टली बिल्ड द टेबल ऑफ फिगर्स एंड द लिस्ट ऑफ टेबल्स. आई विल राइट हियर, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं लिस्ट ऑफ फिगर्स. ओके, सो इन दिस वे वी कैन हैव द टेबल ऑफ कंटेंट्स, देन टेबल ऑफ लिस्ट ऑफ फिगर्स एंड लिस्ट ऑफ टेबल्स. सो द नेक्स्ट थिंग विच इज इंटरेस्टिंग इज दैट हम लोगों को इंडेक्स कैसे ऐड करनी है. एक पर्टिकुलर वर्ड है जो आपके समझ में नहीं आ रहा है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जनरली इंडेक्स जो है बुक के पीछे होती है उसको हम लोग रेफर करते हैं. तो उसको कैसे ऐड करते हैं हम लोग देखते हैं. फॉर एग्जाम्पल अभी हम लोग क्या करते हैं, मार्क एंट्री एक ऑप्शन ले लेते हैं. यहाँ पर अभी हम लोग क्या करते हैं, एक वर्ड है इको फ्रेंडली का मीनिंग मुझे समझाना है किसी को, मार्क एंट्री. यहाँ पर विच इज नॉट हार्मफुल फॉर नेचर, ऐसी एक पर्टिकुलर एंट्री है मैंने यहाँ पर मार्क कर ली है. एंड पेज नंबर फॉर्मेट हम लोग यहाँ पर बोर्ड लिखते हैं एंड मार्क. ओके, एंड मार्क, ठीक है, इसको कर लिया हम लोगों ने एंड ओके. देखिए अभी इंडेक्स एंट्री हम लोगों ने मार्क कर ली है फिलहाल के लिए. यहाँ पर जो है स्पेशल कैरेक्टर्स ऐड हो चुके हैं हम लोगों ने जब इंडेक्स एंट्री मार्क की हुई थी, तो नो प्रॉब्लम, हम लोग क्या करते हैं उसको बाद में रिमूव भी कर सकते हैं. सो आई विल गो टू द न्यू पेज एंड आई विल राइट हियर इंडेक्स. इसको थोड़ा सा हम लोग क्या कर देते हैं, ठीक से फॉर्मेटिंग कर देते हैं. इसको थोड़ा सा सेंटर में. ओके, सो नाउ यहाँ पर हम लोग क्या करना है, देखिए इंसर्ट इंडेक्स ये ऑप्शन जो है हमको यूज करना है. अब इसको बाय डिफॉल्ट के लिए फॉर्मेट जो है क्लासिक, फैंसी, मॉडर्न, बुलेटेड, सिंपल, ठीक है, हम लोग फिलहाल के लिए क्लासिक ले लेते हैं एंड इसको ओके कर देते हैं. देखिए यहाँ पर यू कैन सी इको फ्रेंडली मीन्स विच डज नॉट हार्म द नेचर. एक हम लोगों ने देखा था पहले, मैंने एक ब्लैक किया था तो वहां पर यूज हो गया था. अभी हम लोग क्या करते हैं, एक काम कर देते हैं, यस इंडेंटेशंस जो है वो हम लोग हटा देते हैं. ओके, सो इन दिस वे वी कैन यूज. देखिए ये ई जो है क्या होता है, जनरली हम लोगों ने इंडेक्स देखा है ए बी सी डी ई, सो ई के अंडर क्या आ गया, ये इको फ्रेंडली, विच डज नॉट हार्मफुल हार्म द नेचर और विच इज नॉट हार्मफुल फॉर द नेचर. सो इसी हम लोग क्या कर सकते हैं, इंडेक्स जो है वो ऐड कर सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने एब्रीविएशंस बोलते हैं उसको ऐड करके. सो आई होप यू अंडरस्टूड इन टुडेज लेक्चर दैट इज हाउ टू यूज द इंडेक्स, देन हाउ टू यूज द लिस्ट ऑफ फिगर्स, हाउ टू यूज द टेबल्स एंड हाउ टू यूज द टेबल ऑफ कंटेंट्स. सो इन दिस वे वी हैव सीन इन टुडेज लेक्चर. अब अगर हम लोग बहुत ही ज़्यादा कुछ वर्ड डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं तो उसमें हम लोग डायरेक्टली टेबल ऑफ कंटेंट्स यूज़ कर सकते हैं इंपोर्ट कर कर, लिस्ट ऑफ फिगर्स भी यूज़ कर सकते हैं, द लिस्ट ऑफ टेबल्स भी, एंड लास्टली वी कैन हैव द इंडेक्स आल्सो. ओके, सो स्टूडेंट्स आई होप यू अंडरस्टूड ऑल द डॉक्यूमेंटेशन फॉर्मेटिंग रिलेटेड टू द माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड. द बुक विच आई हैव रिफर्ड फॉर द सेशन इज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बाय सुमिता. I hope you understood all this point. If you have any doubt related to the particular subject, you can write in the comment box also. And if you want more sessions related to the Microsoft Office Word or Excel, you can write in the comment section. That is, this point is needed to be covered. Okay, students, that's all for today. We will meet in the next lecture with a new topic. Till then, bye. So, at the end of the session, let me tell you about the Mega Launch Mondays. It is one of the Unacademy subscriptions. So, we are going to have the new batches for doubt clearing and NCERT exercises. And the batch will start from the 5th of July 2021. And its duration is up till the 30th of November 2021.
जहाँ पर हम लोग सबसे पहले लिखेंगे फॉर सीबीएसई क्लास 10 दैट इज टारगेट बैच 2022. यस, एंड इट इज गोइंग टू कवर द फुल एनसीईआरटी सिलेबस विद स्किल टीचर्स. देखिए, हमारी बैच जो है वो स्टार्ट होगी 5th ऑफ जुलाई 2021 से एंड इट विल एंड ऑन 30th नवंबर 2021. सो वी आर गोइंग टू हैव सब्जेक्ट्स लाइक एसएसटी दैट इज सोशल साइंसेस, आपका मैथ्स भी इसमें क्लियर हो जाएगा, साइंस, देन इंग्लिश एंड हिंदी आल्सो. सो लाइकवाइज वी आर हैविंग द टारगेट बैच 2022 फॉर क्लास 9th आल्सो. सो हियर आल्सो वी आर गोइंग टू कवर फुल एनसीईआरटी सिलेबस. जिसे क्लास 10th में है वैसे ही आपका क्लास 9th में भी फुल एनसीईआरटी सिलेबस जो है वो कवर है. सो यहाँ पर भी आपके पास रहेंगे एसएसटी, देन मैथ्स, देन साइंस, इंग्लिश एंड हिंदी कोर्स. सो यू कैन सब्सक्राइब फॉर क्लास 9th एंड गेट 10th, 11th एंड 12th सब्सक्रिप्शन फ्री. लाइकवाइज यू कैन सब्सक्राइब फॉर क्लास 10th एंड यू कैन गेट द सब्सक्रिप्शन फॉर द क्लास 11th एंड 12th फॉर फ्री. सो हमारी अनअकैडमी की जो बैचेस है दीज विल बी न्यू बैचेस एवरी मंडे. एवरी मंडे आपकी न्यू बैचेस जो है वो स्टार्ट होंगी फॉर क्लास 9th ऑल्सो एंड फॉर क्लास 10th ऑल्सो. दिस विल बी कॉल्ड एज द क्लास टारगेट 2022 बैच, जहाँ पर हमारा फुल एनसीईआरटी सिलेबस जो है वो कवर हो जाएगा. सो दीज आर नथिंग बट आवर अनअकैडमी बैचेस फॉर क्लास 9th एंड क्लास 10th. सो आई रिपीट अगेन दैट इज इफ यू आर गोइंग टू सब्सक्राइब, आप लोग सपोज 9th का सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको क्या रहेगा उसके साथ क्लास 10th, 11th एंड 12th का भी सब्सक्रिप्शन एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा. सो 9th के बच्चों के लिए बहुत ही एडवांटेज रहेगा, विद 9th आप लोग क्या कर सकोगे 10th, 11th एंड 12th का सब्सक्रिप्शन ले पाओगे. वैसे ही अगर आप लोग क्लास 10th का सब्सक्रिप्शन लोगे उसका भी आपको एडवांटेज रहेगा, आपको उसके साथ क्या करेगा क्लास 11th एंड 12th का जो सब्सक्रिप्शन है वो भी फ्री में मिल जाएगा. जस्ट ट्राई टू सब्सक्राइब इट एंड गेट द सब्सक्रिप्शन फ्री फॉर क्लास 10th and 11th and 12th. For 9th and for 10th, you can have the subscription of the 11th and 12th absolutely for free. So, abhi main aapko Unacademy Plus aur Iconic jo hai uske bare mein bataungi. Okay? So, Plus is what your basic plan to get started. And Plus ka jo advanced hai, wo kya hai? Iconic. Yes, you can take your CBSE preparation to the next level with personal mentor. Yes, correct. We are having the personal mentors for the आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. देखिए पहले हम लोग प्लस के बारे में बात करते हैं. प्लस में आपको मिलेंगे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स, आपको इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस भी मिलेंगी ऑन आवर अनअकैडमी प्लेटफॉर्म. उसके बाद आपके लिए हमेशा लाइव टेस्ट एंड क्विजेस लेंगी वीकली, मंथली. देन यू आर गोइंग टू हैव द स्ट्रक्चर कोर्स एंड पीडीएफ्स. द पीडीएफ्स एंड कोर्स दैट इज नोट्स विल बी शेयर्ड बाय द पर्टिकुलर एजुकेटर्स, दैट विल बी द मोर बेनिफिट फॉर यू. देन नेक्स्ट वन इज द आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. सो जैसे कि मैंने अभी बताया आइकॉनिक जो क्या क्या रहेगा, प्लस का एडवांस रहेगा. ठीक है, यहाँ पर भी क्या रहेगा आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स मिलेंगे, यहाँ पर भी आपको इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस मिलेंगी ऑन अनअकैडमी प्लेटफॉर्म एज वेल एज द यूट्यूब ऑल्सो. यस, प्लस में भी आपको यूट्यूब के लिए अनअकैडमी के लेक्चर्स मिलेंगे, वैसे ही आइकॉनिक. ठीक है, उसके बाद आपको लाइव टेस्ट एंड क्विजेस रहेंगे यूजिंग मेंटी क्विजेस और वी आर हैविंग द डाउट सॉल्विंग सेशंस आल्सो. एंड यस ऑब्वियसली आइकॉनिक में भी आपको क्या मिलने वाला है, नोट्स एंड पर्टिकुलर पीडीएफ्स आल्सो, दैट इज टोटल स्ट्रक्चर्ड कोर्स भी मिलेगा ऑफ दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट हियर. ठीक है, बस आइकॉनिक्स में और एडिशनल क्या रहेगा, देखिए यहाँ पर आपको पर्सनल मेंटर रहेगा. यस दैट इज इंडिविजुअल मेंटर विल बी देयर टू अटेंड यूर ऑल डाउट्स एंड टू सॉल्व यूर ऑल डाउट्स, दैट इज लाइव डाउट सोल्यूशन भी आपके लिए रहेगा. यस एंड यस ऑब्वियसली पेरेंट का जो है आपके डायरेक्टली कॉन्टेक्ट रहेगा, दैट इज पेरेंट कनेक्शन विल बी देयर. एंड देन नेक्स्ट विल बी यू विल हैव योर ओन पर्सनल स्टडी प्लानर, दैट विल बी द बेनिफिट ऑफ द आइकॉनिक सिलेक्शन. एंड अगर आप लोग रेफरल कोड यूज करते हो तो यू बाय यूजिंग माय रेफरल कोड दैट इज टीडीआई यू आर गोइंग टू हैव द 10% ऑफ दैट. सो देखिए अभी यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे दैट इज हाउ टू यूज द प्लस सब्सक्रिप्शन और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. देखिए अभी समझो आप लोगों ने 9th का सब्सक्रिप्शन लिया तो उसके साथ 9th, 10th, 11th और 12th का सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाता है फॉर दी प्लस. ठीक है,
वैसे आप लोगों ने 9th, 10th, 11th और 12th का आइकॉनिक का जो सब्सक्रिप्शन है वो ले लिया, तो उसके साथ आपको मिल जाता है होल बंच। देखिए अभी आप लोग अगर 3 months का सब्सक्रिप्शन करोगे तो आपको पड़ेगा 7,500, 7,500 में। अगर 6 months का करोगे तो 10,000, 12 months for 15,000, then 15 months for 18,000, और अगर 24 months का लोगे तो वो रहेगा आपका 25,000 का। So these will be all the subscriptions for the plus, okay? So likewise plus we are having iconic, that is it is advanced version of the plus subscription. देखिए अभी iconic में आपको क्या रहेगा, if you are going to for the 3 months subscription आपको pay करने पड़ेंगे 12,000. अब इफ यू आर गोइंग फॉर 6 months सब्सक्रिप्शन आपके लिए रहेंगे 17,000। लाइकवाइज इफ यू गो फॉर 12 months यू विल हैव द 28,000। देखिए आप लोग जितना ज्यादा यूज करेंगे यानी कि जितना ज्यादा मंथ्स का आप लोग सब्सक्रिप्शन लोगे उतना ही क्या रहेगा आपको डिस्काउंट भी अच्छे से मिलेगा। सो यहाँ पर आप लोग अगर 24 months का सब्सक्रिप्शन करोगे तो आपको रहेंगे 48,000। सो लाइकवाइज यू आर गोइंग टू हैव द सब्सक्रिप्शन फॉर द 9th, 10th, 11th प्लस एंड 9th, 10th, 11th, 12th आइकॉन। सो उसके बाद अगर आप लोग क्लास 10 के लिए जाओगे तो क्लास 10 के लिए 11th एंड 12th का भी सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। सो अगर हम लोग प्लस के बारे में देखें तो यहाँ पर क्या होता है, फॉर 3 months यू हैव टू पे 7,500, देन उसके बाद फॉर 6 months यू हैव टू पे 10K, दैट इज 10,000, फॉर 12 months यू कैन पे फॉर द 15,000। सो वैसे ही आप लोगों को क्या क्या रहेगा, 15 मंथ्स का 18,000 के लिए, 18 मंथ्स का आपके लिए रहेगा 20,000, 24 मंथ्स का रहेगा 25,000 के लिए एंड 36 मंथ का 32,000 के लिए। सो अगर आप लोग 10th में हैं तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है कि आप लोग 11th और 12th का सब्सक्रिप्शन भी उसके साथ ले सकते हैं। सो वैसे ही अगर आप लोग आइकॉनिक के लिए जाओगे, इफ यू गो फॉर द आइकॉनिक, देखिए यहाँ पर 3 months का सब्सक्रिप्शन है वो रहेगा 12,000 के लिए, देन 6 months का सब्सक्रिप्शन जो है वो रहेगा 17,000 के लिए, देन नेक्स्ट वन इज 12 months फॉर 28,000, देन 15 months फॉर 32,000, देन 18 months फॉर 35,000, देन 24 months फॉर 48,000 एंड लास्टली 36 months फॉर 66,000। सो आई वुड सजेस्ट इफ यू आर गोइंग फॉर द 9th देन यू कैन हैव द बेनिफिट ऑफ बोथ 9th, 10th, 11th एंड 12th। अगर आप लोग 10th में जाओगे, 10 का सब्सक्रिप्शन आप लोग जोगे जो 10 के स्टूडेंट्स हैं तो आपको 11th एंड 12th का सब्सक्रिप्शन भी उसके साथ मिल जाएगा। सो एंड यू कैन यूज माई रेफरल कोड ऑल्सो विद द फ्लैट 10% ऑफ डिस्काउंट। सो नाउ अनअकैडमी इज गोइंग टू हैव द स्कॉलरशिप वर्थ ऑफ रुपीज 1 crore प्लस इन मंथ ऑफ द जुलाई। यस वी आर गोइंग टू हैव द अनअकैडमी कॉम्पैक्ट। यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते, वी आर गोइंग टू हैव वीकली स्कॉलरशिप टेस्ट फॉर सीबीएसई क्लास 9th and 10th स्टूडेंट्स। सो स्पेसिफिकली फॉर 9th and 10th के जो बच्चे हैं वो लोग ये स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। सो ये जो एग्जाम रहेगी, दैट इज दिस कॉम्पैक्ट विल बी अवेलेबल और इट विल बी इन इंग्लिश एंड हिंदी, इन बोथ लैंग्वेज इट विल बी अवेलेबल ऑन द डेट ऑफ द 4th July एट 11 AM। सो यू कैन एनरोल नाउ इन द लिंक विच इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। सो अभी अनअकैडमिक कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट में आप लोग क्या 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 जीत सकते हो, ओके, इट इज योर फॉर्मूला फॉर सक्सेस। फर्स्टली आपका स्टडी अच्छे से हो जाएगा, इफ यू आर गोइंग फॉर द स्कॉलरशिप टेस्ट देन इट विल बी हैव मोर एनकरेजमेंट फॉर यू टू स्टडी मोर एंड इट विल बी फन लर्निंग। सो यहाँ पर इसके साथ साथ आप लोग क्या कर सकते, वी कैन यूज स्कॉलरशिप्स वर्थ रुपीज 1 crore। यस बिल्कुल सही। एंड द एग्जाम टाइम विल बी 45 मिनट्स, आपके जो एग्जाम टाइम रहेगा वो रहेगा 45 मिनट्स का। इट विल बी हैविंग द 30 questions, देखिए 30 questions रहेंगे 45 मिनट्स के लिए, ओके। एंड यू कैन हैव दिस लाइव टेस्ट फ्री, ओके, इसके लिए कोई आपको सब्सक्रिप्शन नहीं करना है। यू कैन हैव दिस फ्री लाइव टेस्ट ऑन योर सिंपल एंड्रॉइड फोन, इफ यू आर हैविंग लैपटॉप यू कैन यूज द लैपटॉप ऑल्सो। एंड यस ऑब्वियसली टेस्ट आर गोइंग टू हैव इन हिंदी एंड इंग्लिश एज पर यूर कन्वीनियंस। So, just remember, this test will be there for only for CBSE class 9th and just try to note down the date, that is what, 4th July at 11. Okay, I hope you understood what is this Unacademy Combat Scholarship Test. So, you can have the 10% off on Unacademy Plus and Iconic subscription if you are going to use my referral code, that is TD.
So, and yes, obviously you can download the Unacademy app, that is totally for free, and you can use its all features for free. And you please use my referral code, that is TDLove, if you are going to download the particular Unacademy education app. So, students, that's all for today. We will meet in the next lecture, Unacademy. Let's crack. Till then.